Yes, good morning to all. I hope you have enjoyed your holidays, and now we will continue with the same topic, nationalism in India. Here, first of all, whatever we have covered before vacation in your extra classes, that I will discuss in 5 minutes. After that, I will start my next topic. So this is the story of freedom movement, nationalism. How the feeling of nationalism emerged into the minds of Indian people because of colonial rule. And at that time, many people, they opposed foreign rule because India was a colony of Britishers. Here, and the main reason for this was First World War. Because during First World War or before First World War, Britishers, they promised to give us independence. But when Britain, they won the First World War, after that, they were not interested to give us freedom. So that's why people, they started opposing the foreign rule. And First World War, the war created new economic and political condition also. Loss in agriculture, industrial sector. And many people, they were killed during war attacks. Food shortage, rising prices. So economy was not at all, you can say, under the control of Britishers. So many people, they died of starvation. Epidemic spread. The government was Britishers. The government was of colonial. So they were not giving any facilities to the Indian people. Then Mahatma Gandhi, he came in 1915 from South Africa. And then he took the route or tour to whole country and understand the condition of Indians at that time. His main aim was to get independence by non-violence. So he started Satyagraha movement. Satyagraha ka matlab hota hai Satya ke liye ladna, Sach ke liye ladna, with the non-violent method, not violent. And for that, he started many Satyagraha movements. Champaran, Kheda, Ahmedabad in the year 1916, then 1917 and 1918. Ye map ke places hain, hum baad mein map mein bhi karenge. Okay? Then many people, they were arrested by the Britishers. And to put down the activities of Indian people, those who were participated in the movements, Britishers, they implemented a new act, that was Rowlatt Act. It was passed in 1919, the name given to this act because it was passed by Sir Justice Rowlatt. According to this act, Britishers or police can arrest any person or leader for 2 years without any case or without any trial. Kisi bhi trial ke bina, kisi bhi case ke bina, they can be arrested. And police can arrest police movements, the people who were arresting, even participated in the movements. Police can arrest any person without any trial. Jaise hota na, kisi person ko arrest karne ke liye warrant ki zarurat hoti hai. So at that time, police were given unlimited powers to arrest, to curb the activities of Satyagrahis. Clear? To oppose this, Mahatma Gandhi, he also started Rowlatt Satyagraha. Clear? And in the month of April 1919, they also started strike or hartal to oppose the British rules. And in Jallianwala Bagh, many people they assembled, they were not aware about the condition of country. General Dyer, he was given the control of Amritsar. Britishers, they imposed martial law. Martial law means at that time people were not freely, or people were not, you can say, opposed freely, but they were not able to oppose freely the government. Yani kisan kehte hai na kai baar ki 4000 log ikatthe nahi honge government ko oppose nahi karenge, aur agar aisa hoga to they can be shoot without any information. So this happened in Jallianwala Bagh. Many innocent people were killed. Only one entry and exit gate was there, so people were not aware about the martial law. So General Dyer, he took the advantage of this condition and he attacked. And even today, you can see, you can visit Jallianwala Bagh, and in the museum,
You can see the pictures. There are many people, they dived into the well. And उसी वेल पे आज जो स्मारक बनाया गया है, that is called जलियांवाला बाग स्मारक. And this incident, you can say, turned the mind of Indian people and the feeling of nationalism. For it goes on strong. ठीक है, ये और ज्यादा strong हो गई and many people they started participating in the movements. So महात्मा गांधी जी ने इसी spirit को unite किया because they wanted to unite all the Indians. Even Muslims also. So that's why Mahatma Gandhi ji ne ek nayi movement start ki, that is called Khilafat and Non-Cooperation Movement. The year 1921. Aapne sara chapter jo hai na, wo timeline ke saath learn karoge, to it will be easy for you to learn. Okay? Why this is called Khilafat? Because in this, Muslim people, two Ali brothers, Ali brothers, Muhammad Ali and Shaukat Ali, they started a Khilafat movement against Britishers because at that time, after the First World War, Khalifa, their Muslim gurus, they were tortured a lot, and Muslims all over the world, they became annoyed with the Britishers. Clear? So that's why they wanted to oppose. Mahatma Gandhi ji ne kya kiya? Unko unite kiya, non-cooperation movement. 1920 में इंडियन नेशनल कांग्रेस के दो सेशन हुए, एक कलकत्ता, एक नागपुर. ठीक है, उसमें इनको मूवमेंट्स के जो प्रोग्राम्स हैं वो सारे फाइनलाइज किए गए एंड 1921 में इस मूवमेंट को लॉन्च. ठीक है, फिर अब मैंने आपको ये करवाया था डिफरेंट ग्रुप्स, सिटी पीपल एंड विलेज पीपल. सिटी पीपल की बात करें तो सिटी पीपल ने किस तरह से पार्टिसिपेट किया, रिजाइन फ्रॉम द जॉब्स, टीचर्स, स्टूडेंट्स दे लेफ्ट ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस, लॉयर्स दे गेव अप कोर्ट्स, देन बॉयकॉटेड फॉरेन गुड्स, स्वदेशी वॉज प्रमोटेड, लिकर शॉप्स वर अटैक्ड और पिकेटेड, वुमेन आल्सो पार्टिसिपेटेड अ लॉट. विलेज की बात करें तो विलेज के मैंने अलग अलग आपको ग्रुप्स करवाए. पीजेंट्स, पीजेंट्स स्पेशली आपने अवध, अवध जो है वहां के पीजेंट्स ने भी बोल्ड किया, वहां के पीजेंट्स हैं उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया. फॉरेस्ट पीपल गुडैम हिल्स आंध्र प्रदेश, ये मैंने करवाया था अलूरी सीताराम राजू, उन्होंने किस तरह से ब्रिटिशर्स को अपोज किया, बाई अपोजिंग फॉरेस्ट एक्ट. नॉन कॉपरेशन का प्रोग्राम क्या था, नॉट टू कॉपरेट विद द ब्रिटिशर्स. ठीक है, देन प्लांटेशन वर्कर्स असम, इसमें मैंने आपको बताया था असम के प्लांटेशन वर्कर्स ने कैसे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया बाय लीविंग द प्लांटेशंस बिकॉज़ दे साइंड अ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ 5 इयर्स, कि 5 साल से पहले वो कॉन्ट्रैक्ट जो है उन्होंने साइन किया कि दे कांट लीव, बट दे वर टॉर्चर्ड अ लॉट इन दोज प्लांटेशन, सो कंडीशंस वर नॉट सुटेबल फॉर देम, सो दैट्स व्हाई दे लेफ्ट द प्लांटेशन एंड देयर मोटिव वॉज नॉट टू कॉपरेट विद द ब्रिटिशर्स. But many Britishers, they arrest them, they arrested and they were tortured also. Similarly, we can say that non-cooperation movement, okay, that lagging behind ka matlab hota hai ki dheere dheere ye slow ho gayi, it slowed down because at that time when many people they burned the foreign clothes, khadi was very expensive, poor people couldn't afford khadi, and when many people they resigned from the schools or British institutions, there were no alternate institutions in India where they can join. So they joined again, वापिस आ गए. Some people were fed up from the movements. इनमें से कुछ ऐसे थे जो movements में fed up हो चुके थे. वो किसी और method से Britishers को अपनी आवाज, अपनी जो proposals थे, अपनी demands, वो पहुंचाना चाहते थे. By contesting elections, ठीक है, और वो लेजिस्लेटिव असेंबलीज में मेंबर्स बनकर ब्रिटिशर्स के सामने बैठकर अपनी पॉलिसीज जो है उनको बताना चाहते. सो विद दिस वी कैन से दैट नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्लो डाउन इन द विलेज एज वेल एज इन द सिटीज. एंड लास्ट हमने बताना है दैट मेनी पीपल इन नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट दे टर्न्ड वायलेंट. वायलेंस यानी कि महात्मा गांधी जी की थ्योरी क्या थी, नॉन वायलेंस, बट दे टर्न्ड वायलेंट. और लास्ट फिर हमने बताना है कि व्हाई नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वाज कॉल्ड आउट. वापस तो किया इसको, कॉल्ड आउट का मतलब होता है बंद कर देना या विड्रू. व्हाई दिस मूवमेंट वाज विड्रू बाय महात्मा गांधी, क्यों उसको बंद कर दिया, ड्यू टू इंसिडेंट ऑफ चोरी चोरा.
ठीक है, अब यहां से स्टार्ट करेंगे हम कि चोरी चोरा इंसिडेंट क्या था एंड व्हाई महात्मा गांधी जी ही कॉल्ड ऑफ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट एंड व्हाट हैपेंड आफ्टर दिस। यहां तक क्लियर है बच्चे? एनीवन? यस बलजिंदर, कीप अ माइक ऑन। यस इट इज क्लियर। हां जी भावना, कीप अ माइक ऑन, कीप अ माइक ऑन। हरजोत, इट इज क्लियर? यस मैम, इट्स क्लियर। थैंक यू। यस मैम। यस, अब हम करेंगे चोरी चोरा इंसिडेंट 1922। इट मींस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट बहुत ज्यादा देर तक कंटिन्यू नहीं हो पाई। रीजन क्या था? ठीक है, नॉन वायलेंस थ्योरी थी महात्मा गांधी जी की, बट पीपल दे अडॉप्टेड वायलेंट मेथड्स। क्लियर? एंड सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये भी हमारा मैप जो मैं बता रही हूँ साथ में, कि हमारा मैप में हम प्लेस करेंगे, हम सारे प्लेसेस साथ के साथ बाद में हम मैप में भी इसको करेंगे। ये भी मैप बेस्ड क्वेश्चन है। ठीक है, तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट बच्चे 1921 में स्टार्ट हुई, लेकिन एक ही साल के बाद इसको बंद कर दिया गया। इसका रीजन क्या था? सबसे पहले आपने बताना है दैट चोरी चोरा जगह का नाम, ठीक है, उत्तर प्रदेश में गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में एक विलेज था चोरी चोरा। इन दैट विलेज मैनी पीपल दे वर फेड अप फ्रॉम द ब्रिटिश पुलिस, सो दे बर्न पुलिस स्टेशन। उन्होंने एक पुलिस स्टेशन को ही जला दिया। उस पुलिस स्टेशन में 22 पुलिसमैन दे डाइड ड्यू टू फायर इंसिडेंट। और जब महात्मा गांधी ही केम टू नो अबाउट दिस इंसिडेंट देन ही बिकेम वेरी एंग्री। वो बहुत गुस्सा हुए और क्योंकि लोग वायलेंट हो रहे थे तो इसलिए महात्मा गांधी जी को ये जो मूवमेंट थी इसको वापस लेना। ठीक है, चोरी चोरा इंसिडेंट 1922, महात्मा गांधी ही कॉल्ड ऑफ नॉन कोऑपरेशन एंड खिलाफत मूवमेंट बिकॉज मैनी पीपल दे टर्न्ड वायलेंट। सिर्फ यहीं से नहीं, उनको बाकी एरिया में से भी वायलेंस यानी कि वायलेंस की न्यूज आ रही थी और वो नहीं चाहते थे कि लोग जो है वो अटैक करके दूसरे जो कोई भी है चाहे वो ब्रिटिशर्स हैं या कोई भी पर्सन है उनको किसी भी तरह से हार्म पहुंचे। एंड इसके लिए उन्होंने क्या किया, इस मूवमेंट को वापस किया। अब कांग्रेस पार्टी में उस टाइम पीरियड में दो और मेंबर्स थे जो मूवमेंट्स में आगे नहीं जाना चाहते, सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू कौन थे? फादर ऑफ पंडित जवाहरलाल नेहरू। इन्होंने क्या किया, अपनी एक अलग से पार्टी बनाई। उस पार्टी को क्या कहा जाता है? स्वराज पार्टी। ठीक है, 1922 में इन्होंने भी एक पार्टी बना ली, तो ये भी अलग हो गए नॉन कोऑपरेशन से। ये भी आप रीजन बता सकते हो, द मूवमेंट स्लो डाउन बिकॉज मैनी लीडर्स दे अडॉप्टेड अल्टरनेट मेजर्स। उन्होंने अलग अलग मेथड्स अडॉप्ट किए और इसलिए मूवमेंट में जो पार्टिसिपेशन है वो धीरे धीरे क्या हो गई, कम हो। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट 1922 के बाद ब्रिटिशर्स जब ऑब्वियसली जब पुलिस स्टेशन को जलाया गया तो ये एक मेजर लॉस था ब्रिटिशर्स का, तो वो इंडियन की इन एक्टिविटीज को रोकना चाहते थे और इसीलिए इंडियंस के लिए नए रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाना चाहते थे। और कम इन द कमिंग ईयर्स 1923-24 कुछ देर के लिए महात्मा गांधी जी ने मूवमेंट्स को स्टॉप कर दिया। ठीक है, इसके बाद फिर हम बताएंगे कि 1928 नेक्स्ट जो हमारी इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट मानी जाती है दैट इज साइमन कमीशन। साइमन कमीशन, इसका नेम किनके नाम पे पड़ा? सर जॉन साइमन। इनका नाम क्या था? सर जॉन साइमन कमीशन। कमीशन मींस क्या होता है? ग्रुप ऑफ मेंबर्स। तो ये सारे जो ग्रुप ऑफ मेंबर्स थे दे केम और दे वर अपॉइंटेड बाय ब्रिटिश गवर्नमेंट एंड दे केम इन इंडिया फ्रॉम लंडन। ठीक है, वो वहां से आए, बट व्हेन दे रीच हियर दे वर नॉट वेलकम। देयर मेन मोटिव
was to make rules and regulation, new rules and regulations for the Indians. But you know, all the members in this Simon Commission, okay, they were foreigners. No Indian member was there. So that's why people, they oppose Simon Commission. Simon go back. ये उस टाइम पीरियड में स्लोगन बहुत फेमस हुआ था, साइमन गो बैक. लोगों ने उनको, जैसे हम कहते हैं ना, ट्रेन से ही नहीं उतरने दी. इवन आपको याद होगा लाला लाजपत राय, ठीक है, और उन्होंने भी इसमें बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट किया. वो अलग बात है कि बाद में लाठी चार्ज हुआ, एंड उसके बाद लाठी चार्ज में जो भी उनको जो भी टॉर्चर किया, उसके बाद लाला लाजपत राय ही डाइड ड्यू टू दीज इंसिडेंट, ठीक है. एंड ब्लैक फ्लैग्स, उस टाइम पीरियड में लोगों ने ब्लैक फ्लैग्स लेकर साइमन कमीशन जो है उनको अपोज किया. और आपको पता है साइमन कमीशन बिना इंडिया में आए वापस चले. कितने मेंबर्स थे इसमें? 7 मेंबर्स टोटल. कितने मेंबर्स थे? 7 मेंबर्स. एंड इनके जो चेयरमैन थे, इनके जो हेड थे, उनका नाम क्या था? सर जॉन साइमन. एंड ऑल द मेंबर्स वर फॉरनर्स, नो इंडियन मेंबर्स वर देयर इन साइमन कमीशन. लोगों ने साइमन गो बैक के स्लोगन्स के साथ जो है उनको कहते हैं ना कि वेलकम नहीं किया, ब्लैक फ्लैग्स लेकर उनके सामने खड़े हो गए. और वो बिना यहाँ पर आए, जिसमें कहते हैं कि बिना कोई रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए, दे वेंट बैक. साइमन कमीशन, ये भी एक इम्पोर्टेंट जो है वो इवेंट मानी जाती है. देन अब इसके बाद 1928 के बाद महात्मा गांधी जी थे, वो किसी ना किसी तरह से चाहते थे कि कंट्री में फिर से कोई ऐसी मूवमेंट जो है वो स्टार्ट हो, जिससे कि लोग जो है वो फॉरन रूल को अपोज कर सके. और इन द मेन टाइम ब्रिटिश जो थे वो इंडियंस का कॉन्फिडेंस लेना चाहते, इसीलिए उस टाइम पीरियड में वायसराय लॉर्ड इरविन, ही वांटेड टू गिव इंडिया एज डोमिनियन स्टेटस. डोमिनियन स्टेटस का यहाँ पे मतलब है पार्शियल इंडिपेंडेंस, नॉट कंप्लीट इंडिपेंडेंस. पार्शियल इंडिपेंडेंस का मतलब क्या होगा? कि इंटरनल डिसीजंस विल बी टेकन बाय इंडियंस, बट एक्सटर्नल पॉलिसीज एंड ओवरऑल कंट्रोल विल बी इन द हैंड्स ऑफ ब्रिटिश. बट एट दैट टाइम पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी एंड मैनी कांग्रेस लीडर्स एंड मैनी इंपॉर्टेंट लीडर्स, दे अपोज दिस डोमिनियन स्टेटस. उन्होंने इसको अपोज किया, ठीक है. और नेक्स्ट ईयर उन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन बुलाया लाहौर में. लाहौर एट दैट टाइम वाज पार्ट ऑफ इंडिया. लाहौर इंडिया नेशनल कांग्रेस सेशन 1921. क्यों लाहौर की इंपॉर्टेंस मानी जाती है? क्योंकि इस टाइम पीरियड में 1928 साइमन कमीशन वापस चला गया, फिर ब्रिटिशर्स इंडिया को डोमिनियन स्टेटस देना चाहते थे, बट लीडर्स दे वर नॉट इंटरेस्टेड. सो दैट्स व्हाई कांग्रेस पार्टी ने लाहौर में एक इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन बुलाया, जिसमें सभी इंपॉर्टेंट लीडर्स वहां पे इकट्ठे हुए. और लाहौर इंडियन नेशनल कांग्रेस में प्रपोजल पास किया गया पूर्ण स्वराज, कंप्लीट इंडिपेंडेंस. ठीक है, कंप्लीट इंडिपेंडेंस, पूर्ण स्वराज स्लोगन जो है वो पास किया गया. और 26 जनवरी, इंपॉर्टेंट डेट 26 जनवरी, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट डेट थी, जिस डेट को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये कंप्लीट इंडिपेंडेंस स्लोगन जो है वो पास किया. और इसके बाद उन्होंने प्लेज लिया कि जब तक वो अपनी कंट्री को कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं दिला देंगे, वो पीछे नहीं हटेंगे. एंड मैनी इंडियंस दे पार्टिसिपेटेड विद देम. रावी रिवर के पास उन्होंने पानी को हाथ में लेकर प्लेज किया. और अल्टीमेटली हम ये कह सकते हैं कि ये लाहौर सेशन भी हमारी इंडियन हिस्ट्री में एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट मानी गई है. इसीलिए आपको याद होगा कि हमारी कंट्री का रिपब्लिक डे 26 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है. नो डाउट आर कॉन्स्टिट्यूशन वॉज प्रिपेयर्ड ऑन 26 नवंबर, बट 2 मंथ्स वेट, यानी कि नवंबर टू दिसंबर, दिसंबर टू जनवरी, क्योंकि इस दिन
पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपने आप को कंप्लीट इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दिया कि जब तक हम कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं लेंगे तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। तो इसलिए इम्पोर्टेंट डे को सेलिब्रेट करने के लिए, याद रखने के लिए रिपब्लिक डे जो है वो 26 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कब इम्प्लीमेंट हुआ फाइनली, ठीक है। इसके बाद फिर आपने ये बताना है कि 1929 के बाद जब लाहौर में सेशन जो है उसमें लाहौर के सेशन में महात्मा गांधी जी ने कुछ और भी मूवमेंट्स के बारे में डिस्कशन की और 1930 में फिर एक न्यू मूवमेंट लॉन्च की गई दैट वाज सिविल दिस ओबीडियंस मूवमेंट, ठीक है, सिविल डिसोबीडियंस। अब इसमें और नॉन कोऑपरेशन में फर्क क्या था? नॉन कोऑपरेशन का मतलब क्या होता है? नॉट टू कोऑपरेट, कोऑपरेट ना करना। डिस ओबीडियंस मतलब डिस ओबे, टू ब्रेक रूल्स। डिस ओबे, डिस ओबे करना ब्रिटिशर्स का मतलब कि उनके बनाए गए रूल्स को ब्रेक करना। कैसे? अब हम पढ़ेंगे डिटेल में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट एंड हाउ महात्मा गांधी जी स्टार्टेड दिस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। इसके लिए सबसे पहले आप याद रखोगे सॉल्ट मार्च 1930। सबसे इंपॉर्टेंट आइटम हमारे खाने में क्या माना जाता है? सॉल्ट, जो कि सबके लिए जरूरी है, चाहे रिच चाहे पुअर। पर द टाइम पीरियड वी आर टॉकिंग अबाउट एट दैट टाइम, मोनोपोली, मोनोपोली का मतलब होता है सिंगल राइट्स, जब किसी एक के हाथ में होता है उसको बेचना या खरीदना। मोनोपोली जो थी वो किनके पास थी? सॉल्ट की मोनोपोली किनके पास थी? ब्रिटिशर्स के पास। इसका मतलब है कि सिर्फ ब्रिटिशर्स ही सॉल्ट को मैन्युफैक्चर कर सकते थे और वो ही उसको बेच सकते थे। और उन्होंने क्या किया? सॉल्ट के ऊपर टैक्स लगा दिया। सॉल्ट के ऊपर टैक्स लगाने से क्या हुआ? इसका प्राइस बढ़ गया, प्राइस इंक्रीज्ड। और इस बढ़े हुए प्राइस के कारण बहुत से पोर पीपल जो थे दे अपोज, दे स्टार्टेड अपोजिंग ब्रिटिशर्स। एक सॉल्ट एक नेसेसिटी आइटम है, ठीक है, सॉल्ट नहीं होगा तो अल्टीमेटली नेसेसिटी आइटम है, इसके कारण जो है जो न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं मिल पाएगा। सो महात्मा गांधी जी ने इसी को अपना वेपन बनाया सॉल्ट मार्च के लिए। उन्होंने क्या किया? उस टाइम पीरियड में वॉइसराय कौन थे? लॉर्ड इरविन। लॉर्ड इरविन जो थे वो उस टाइम पीरियड में वॉइसराय, ठीक है। 31 जनवरी 1930, ये इंपॉर्टेंट डेट याद रखो, 31 जनवरी 1930 महात्मा गांधी ही रोट अ लेटर टू वॉइसराय इरविन, जिसमें उन्होंने इस लेटर में क्या लिखा? 11 डिमांड्स, अपनी डिमांड्स लिखी। ये डिमांड्स दो तरह से थी, जनरल डिमांड्स और स्पेसिफिक डिमांड्स। जनरल का मतलब होता है कि जो इंप्लीमेंट होनी चाहिए, स्पेसिफिक का मतलब होता है जो बहुत इंपॉर्टेंट। उसमें था टू अबॉलिश, मोस्ट इंपॉर्टेंट डिमांड क्या थी? टू अबॉलिश सॉल्ट टैक्स। वो चाहते थे कि ब्रिटिशर जो हैं वो सॉल्ट टैक्स को खत्म कर दें, ठीक है। एंड उन्होंने कुछ टाइम दिया कि इतना टाइम आपको दिया जाता है कि अगर आप ये टाइम, अगर हमारी जो कंडीशंस है आप इनको नहीं मानोगे देन वी विल स्टार्ट मूवमेंट। इवन महात्मा गांधी जी ने पहले उनको बताया, ठीक है, बट लॉर्ड इरविन उन्होंने इनकी डिमांड्स को फुलफिल नहीं किया और उनकी जो भी डिमांड्स थी उनको नहीं माना। देन महात्मा गांधी जी ही स्टार्टेड सॉल्ट मार्च। कैसे निकाला उन्होंने सॉल्ट मार्च? अब इस पे पूरा कंप्लीट आपको अच्छी तरह से नोट याद करना है, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट है।
ठीक है, सबसे पहले आपने बताना है दैट महात्मा गांधी जी ने अहमदाबाद जो उनका आश्रम था, ही स्टार्टेड हिज जर्नी फ्रॉम साबरमती आश्रम। वो साबरमती आश्रम साबरमती क्यों कहते हैं, क्योंकि उनका आश्रम जो है वो एक रिवर के पास है, उस रिवर का नाम क्या है, साबरमती। ठीक है, 6 अप्रैल से उन्होंने अपनी जर्नी स्टार्ट की साबरमती आश्रम, और अल्टीमेटली उनकी लास्ट डेस्टिनेशन क्या थी, कहां तक जाना चाहते थे वो, दांडी। ये भी आपका मैप बेस्ड क्वेश्चन है। दांडी क्या है, एक कोस्टल विलेज है जो समुन्द्र के पास। अब वो यहाँ पे क्यों जाना चाहते थे, Why? Who will tell me? साबरमती आश्रम से दांडी कोस्ट जो था 240 miles दूर था, और उन्होंने अपने साबरमती आश्रम से दांडी कोस्ट 240 miles पैदल जाने का जो है वो डिसीजन लिया। दांडी कोस्ट क्यों जाना चाहते होंगे, Who will tell me? कोस्टल एरिया है, समुद्र के पास है, और आपको पता ही लगा कि इसका हमारा टॉपिक क्या है, सॉल्ट मार्च। तो व्हाट वाज योर मेन मोटिव? यस हजोत, वेरी गुड। हां जी, टू प्रिपेयर सॉल्ट फ्रॉम सी वाटर। वेरी गुड, टू प्रिपेयर सॉल्ट फ्रॉम सी वाटर। एंड यू नो एट दैट टाइम इट वाज अ क्राइम, इट वाज इलीगल, बिकॉज सॉल्ट मैन्युफैक्चरिंग वाज ओनली कंट्रोल्ड बाय ब्रिटिशर्स, मोनोपोली थी। Then Mahatma Gandhi ji, he decided from 6 April Sabarmati Ashram and Dandi Coast distance travel karna tha 240 miles. Ab 240 miles jane ke liye 10 days unko lage, sorry 24 days, aapko ye yaad rakhna hai, 24 days and 10 miles each day, yaad rakho 10 miles each day, यानी कि उनको 24 डेज लगे, और 24 डेज का डिस्टेंस उन्होंने जो है वो 10 माइल्स हर रोज आते थे, हर रोज 10 माइल्स कवर करते थे, और 240 माइल्स का डिस्टेंस उन्होंने कवर किया, और 24 डेज के बाद वो कहां पहुंचे, दांडी। ठीक है, देन व्हेन ही रीच देयर, जब वो वहां पे, अल्टीमेटली आपने ये याद रखना है, व्हेन ही रीच देयर, इंपॉर्टेंट डेट 6 अप्रैल द इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल डेट, He reached there. Start नहीं किया, आपने ये बताना है कि 6 अप्रैल को वो दांडी पहुंचे। ठीक है, हिस्टोरिकल डेट ये बहुत इंपॉर्टेंट डेट मानी जाती है। On 6 अप्रैल he boiled sea water. उन्होंने पानी को बॉइल किया, and he manufactured salt and broke the rule. महात्मा गांधी जी जो वायलेंस नहीं चाहते थे, नॉन वायलेंस के फेवर में थे, उन्होंने रूल्स को तोड़ा। टू रूल्स को तोड़ा, क्योंकि उनकी मेन डिमांड क्या थी कि सॉल्ट टैक्स को खत्म किया जाए, बिकॉज ही सपोर्टेड पुअर पीपल। ठीक है, तो 6 अप्रैल को उन्होंने क्या किया, दांडी में जाकर वहां पर पानी को बॉइल किया, एंड ही मैन्युफैक्चर्ड सॉल्ट, एंड उसके बाद उनके साथ बहुत से लोगों ने उनके साथ सेम सॉल्ट बनाया, एंड दे वर आल्सो अरेस्टेड, लोगों को अरेस्ट किया। दिस वॉज द बिगिनिंग ऑफ सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट। तो ये सिविल डिसोबीडियंस की मूवमेंट की बिगिनिंग थी। जब स्टार्टिंग में वो अपने आश्रम से चले, तो उनके साथ एग्जैक्टली कितने लोग थे, 78, ओनली 78 फॉलोअर्स थे उनके साथ। लेकिन जब वो दांडी कोस्ट पहुंचे, दे मेट थाउजेंड्स ऑफ पीपल, दे रास्ते में उनको लोग ज्वाइन करते थे। ठीक है, तो आप आज भी इनकी जो है वो सॉल्ट मार्च की रियल पिक्चर्स आप देख सकते हो, और आप देख सकते हो कि वो कितनी फास्ट मूव करते थे एट दैट टाइम। मेनी पीपल दे सपोर्टेड, इवन विमेन आल्सो सपोर्टेड दैम। ठीक है, फिर उसके बाद फिर आपने बताना है कि मेनी पीपल इन द सिटीज एंड इन द विलेज दे सपोर्टेड सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। उसके इसके अलावा आपने वो सारे मूवमेंट्स के स्टेप्स लिखने जो हमें नॉन कॉपरेशन में बताए थे। मैनी पीपल दे स्टार्टेड अपोजिंग फॉरन गुड्स, सेकेंड टारगेट क्या था उनका, टू अपोज फॉरेन गुड्स, और इसके लिए उन्होंने फिर से स्वदेशी आइटम्स जो हैं वो खरीदने के लिए स्ट्रेस दिया। फिर आपने बताना है मैनी पीपल दे अटैक लिकर शॉप्स, उन्होंने लिकर शॉप्स को पिकेट, पिकेट का मतलब क्या होता है, एंट्री गेट को ब्लॉक कर देना ताकि लोग वहां पे ना जाए, और अगर लिकर ही नहीं बिकेगी तो गवर्नमेंट को रेवेन्यू नहीं होगा। ठीक है, देन फिर आपने बताना है देन मैनी फॉरेस्ट पीपल
जो लोग फॉरेस्ट एरियाज में रह रहे थे दे आल्सो स्टार्टेड ब्रेकिंग रूल्स एंड रेगुलेशन, उन्होंने भी रूल्स एंड रेगुलेशन को ब्रेक करना शुरू कर दिया और हर पर्सन ने सिविल डिसोबीडियंस का मूवमेंट का जो मीनिंग था वो अपने हिसाब से लिया, ठीक है। एंड मैनी पीपल दे वायलेटेड फॉरेस्ट एक्ट, वायलेटेड का मतलब क्या होता है कि ब्रिटिशर्स ने फॉरेस्ट लॉ बनाया था एंड उन्होंने कुछ फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट किया था, रिजर्व किया था एंड दोज एरियाज वर ओनली रिजर्व फॉर ब्रिटिशर्स, बट मैनी फॉरेस्ट पीपल दे एंटर्ड इन द रिजर्व्ड एरियाज, वहां पे एंटर कर, सम वर अरेस्टेड, सम वर किल्ड, बट ऑन द होल हम ये कह सकते हैं कि पूरी कंट्री में लोग सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में काफी हद तक पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है। एंड ब्रिटिशर्स अरेस्टेड मैनी पीपल नॉट इन द कंट्री इवन इन द विलेज ऑल्सो, मैनी पीपल वर अरेस्टेड। जब महात्मा गांधी जी को भी अरेस्ट कर लिया गया, बहुत से कांग्रेस लीडर्स को अरेस्ट कर लिया गया, पंडित जवाहरलाल नेहरू को अरेस्ट किया गया, अब्दुल गफ्फार खान एक बहुत इंपॉर्टेंट लीडर माने गए, आपको पता है उनको फ्रंटियर गांधी कहते थे, अब्दुल गफ्फार खान, उनको फ्रंटियर गांधी कहा जाता था क्योंकि वो गांधी जी की तरह रिजेंबल करते थे और उनकी वॉक भी महात्मा गांधी जी की तरह ही थी, इसलिए इनको फ्रंटियर गांधी, कई बार आप पूछ सकते हैं हु वाज फ्रंटियर गांधी, अब्दुल गफ्फार खान फ्रंटियर गांधी, ही वाज आल्सो अरेस्टेड, बहुत से लीडर्स को अरेस्ट कर लिया गया। मोर देन यू कैन से थाउजेंड्स ऑफ पीपल वर अरेस्टेड, जेल भरो आंदोलन स्टार्ट हो गए कंट्री में, लोग अपने अपने घरों से आते थे, रूल्स को तोड़ते थे, रूल्स को तोड़ेंगे तो क्या होगा, ब्रिटिशर्स उनको अरेस्ट करते थे और जेल जो है वो कम पड़ गई, लेकिन लोग पीछे नहीं हटे। अब जब महात्मा गांधी जी को इसके बारे में पता लगा, ठीक है, कितने प्रिजनर्स, कितने लोगों को जेल में डाल दिया गया, तो अल्टीमेटली महात्मा गांधी जी जो थे ब्रिटिशर्स के साथ उनकी बातचीत हुई और उन्होंने उनके साथ बात करने के लिए महात्मा गांधी जी को एक जिसे हम कहते हैं एग्रीमेंट साइन करवाया। इस एग्रीमेंट पे महात्मा गांधी जी क्यों एग्री हुए और क्यों उन्होंने जो है वो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को कॉल ऑफ किया, वापस किया, बिकॉज एट दैट टाइम मैनी पीपल दे वर इन द प्रिजन, वो जेल में थे, कांग्रेस पार्टी के सभी लीडर्स को अरेस्ट कर लिया गया, तो अल्टीमेटली हम ये कह सकते हैं कि कैसे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का प्रोग्राम आगे होता और महात्मा गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को वापस जो है कॉल ऑफ करने का डिसाइड किया, लेकिन एक कंडीशन पे, और उस कंडीशन को कॉन्ट्रैक्ट जो उनके बीच में कंडीशन हुई थी, एग्रीमेंट हुआ था किनके बीच में, महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच, इसको क्या कहते हैं, गांधी इरविन पैक्ट, गांधी इरविन पैक्ट कहते हैं इसको, पैक्ट मींस एग्रीमेंट, ठीक है। ये कब साइन किया गया, 5th मार्च 1931। इस एक्ट के अकॉर्डिंग महात्मा गांधी जी एग्रीड हुए लंदन जाने के लिए, क्यों जाने के लिए एग्री हुए, क्योंकि वहां पर ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ बैठकर वो इंडियंस के लिए कुछ नए रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने के लिए इंटरेस्टेड हो गए, क्योंकि उनको लगा था कि अगर वो वहां पे जाएंगे तो शायद वो उनकी बातों को सुनेंगे, और ये जो कॉन्फ्रेंस थी इसको कहा जाता है सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, लंदन, यानी कि 5th मार्च 1931 को गांधी जी के साथ लॉर्ड इरविन ने एक एग्रीमेंट साइन किया और उसके बाद महात्मा गांधी जी लंदन जाने के लिए रेडी हो गए और लंदन में किस कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने के लिए, सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, ताकि वहां पर जाकर इंडियंस के लिए नए रूल्स एंड रेगुलेशंस के ऊपर डिस्कशन की जा सके, ठीक है। और लेकिन आपको पता है ये भी एक प्लान था ब्रिटिश गवर्नमेंट, उन्होंने क्या किया, जो लीडर थे मेन महात्मा गांधी जी को कुछ देर के लिए उन्होंने कंट्री से निकाल दिया बाहर, उनको लंदन भेज दिया, इन द मीन टाइम उन्होंने कंट्री पे बहुत ज्यादा एक्सप्लॉयटेशन किया, जो लोग सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था या जो कांग्रेस लीडर्स थे उनको टॉर्चर किया था। वहां पर जब महात्मा गांधी जी गए उस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में इंडियंस रूल्स एंड रेगुलेशंस के रिगार्डिंग कोई खास डिस्कशन नहीं हुई,
और जो बातें उनको जो हैबिटेशर्स ने जिन बातों जिन पॉलिसीज के लिए उनको कन्विंस करने की कोशिश की महात्मा गांधी जी उनके ऊपर कन्विंस नहीं हुई। इवन आपको पता डॉक्टर बी आर अम्बेडकर भी वहां पे गए, वहां पे इलेक्टोरेट का क्वेश्चन बहुत राइज हुआ, सेपरेट इलेक्टोरेट। सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब क्या है कि इलेक्शंस के लिए अलग अलग जो है वो कॉन्स्टिट्यूएंसीज होनी चाहिए ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट। जैसे डॉक्टर बी आर अम्बेडकर चाहते थे कि दलित के लिए अलग से सेपरेट इलेक्टोरेट होना चाहिए, लेकिन महात्मा गांधी जी उस टाइम पीरियड में उन जो भी उनके साथ डिस्कशंस हुई थी उन डिस्कशंस को बिना माने वापस आए। इसका मतलब है कि जो उनका मोटिव था वो सॉल्व नहीं हुआ। जब वो वापस आए तब तक मूवमेंट बिल्कुल बंद हो चुकी थी और जो कांग्रेस लीडर्स थे वो ऑलरेडी जेल में थे। एंड जिस टाइम पीरियड में गांधी जी के साथ इरविन पैक्ट साइन हुआ था, महात्मा गांधी जी ने जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स थे उनको रिलीज करने की कंडीशन पे साइन किया था। कईयों को तो रिलीज कर दिया गया, लेकिन जब महात्मा गांधी जी वापस आए तो बहुत से ऐसे प्रिजनर्स थे जिनको रिलीज नहीं किया था। तो इस तरह से जब महात्मा गांधी जी को इसके बारे में पता लगा, आपको पता उन्होंने फिर से इसको रीलॉन्च किया 1932 में। ही रीलॉन्च रीस्टार्टेड सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, क्योंकि उनको ये लगा कि जो ब्रिटिशर्स हैं उन्होंने उनको धोखा दिया, ठीक है, क्योंकि जो कंडीशन पे वो एग्री किया था उन्होंने लंदन जाने के लिए पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ना, तो प्रिजनर्स को नहीं छोड़ा गया, लीडर्स को नहीं छोड़ा गया, ठीक है। तो जब महात्मा गांधी जी वापस आए 1932 में, उन्होंने फिर से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को स्टार्ट किया। बट दिस टाइम दिस मूवमेंट वॉज नॉट सक्सेसफुल, बिकॉज लोगों को अभी ये लग रहा था कि महात्मा गांधी जी हर बार मूवमेंट स्टार्ट करते हैं उसको वापस ले लेते हैं। तो अब ये मूवमेंट ज्यादा देर तक स्प्रेड नहीं हो पाई, अलग अलग पार्ट्स में कुछ देर के लिए रही और 1934 में इसको फिर से बंद कर दिया 1934। सो दैट वॉज ऑल अबाउट सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। कल हम डिस्कस करेंगे डिफरेंट ग्रुप्स हु पार्टिसिपेटेड इन दिस मूवमेंट, ठीक है।